तो अगेन मैं लेके आ गया हूँ कुछ कमाल के न्यू प्रोडक्ट्स, तो उन्हें देखने के लिए हो जाओ तैयार। लेकिन उससे पहले अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करती है तो सब्सक्राइब कर दो और लाइक भी कर देना। नंबर 1 पे आता है ये DSLR किट फॉर योर मोबाइल, जिसके अंदर तुम्हें ये गैजेट मिलेगा जिससे तुम्हारा फ़ोन एक कैमरा की तरह बन जाएगा, जिससे तुम एक बटन से फ़ोटोज़ ले सकते हो, वीडियोज़ भी बना सकते हो। इसके अंदर लगे मैग्नेट से बहुत स्ट्रांगली तुम्हारे मोबाइल से चिपक जाएगा। इसका ये बटन बाहर भी आता है और साथ में ये एक स्टैंड भी है। नेक्स्ट वन इज़ फोल्डेबल मल्टीपल चार्जर, जिसके अंदर तुम अपने ईयरपॉड्स, घड़ी और साथ में अपना मोबाइल पोर्ट्रेट में या फिर लैंडस्केप में भी लगा सकते हो।